हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल फार्मेसी बॉय अजय यादव में आपका स्वागत है। हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आज बताना चाहते हैं कि बायोकॉफ मिंट सिरप का कैसे इस्तेमाल करें, क्या कंपोजिशन हो सकती है, क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, क्या इनको कैसे स्टोर करें, साथ ही साथ बात करेंगे सुरक्षा संबंधित, इनसे कैसे सुरक्षित रहेंगे। ये बायोकॉफ मिंट सिरप जो है वो 100 ml का होता है, यहाँ पर लिखा भी हुआ होगा। इनके MRP की बात करें तो 124 रुपये 10 पैसे हैं। सबसे पहले हम इस वीडियो में बात करेंगे बायोकॉफ मिंट सिरप के बारे में, बताएंगे कंपोजिशन के बारे में। इसमें सिट्रीजिन 2.5 mg है और डेक्स्ट्रोमेथार्न हाइड्रोब्रोमाइड 5 mg है। ये दो मिलकर बनाया हुआ है बायोमिंट न्यू सिरप। अब इनके यूज के बारे में बात करें तो इनको कहाँ यूज हम कर सकते हैं। बायोकॉफ मिंट सिरप के इनको यूज कर सकते हैं सूखी खांसी के इलाज के लिए, छोटी रक्तवाहिनी को सिकुड़ाता है और बंद नाक की समस्या से आराम दिलाता है। यह आंखों से पानी निकलता है तब भी यूज कर सकते हैं, छींक आने पर भी यूज कर सकते हैं। इनके यूज करने पर ये फायदे होगा कि बलगम जो है उनको पतला और ढीला करेगा, जिससे जमा हुआ कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। इस सिरप का यूज करें तो खाने के बाद ही यूज करें। खाली पेट यूज करने से आपको समस्या भी आ सकती है, तो प्लीज खाना खाने के बाद ही इनसे यूज करें। इनके साइड इफेक्ट की बात करें तो साइड इफेक्ट इस सिरप के ज़्यादा यूज करने पर उल्टी, कब्ज भी हो सकता है, मुंह सूखेगा, नींद आने लगेगी, थकावट महसूस होगा और मस्तिष्क में प्रॉब्लम आ सकती है। शारीरिक गतिविधियां जो हमारे हैं उसमें तालमेल भी दिक्कत आ सकती है, चक्कर आएगा बार बार। ध्यान दें इस कठिनाइयों पर और तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। स्टोर की बात करें तो 30 डिग्री सेल्सियस तापमान पर ही इसे स्टोर रखें। साथ ही साथ बात करेंगे इस वीडियो में इनसे सुरक्षा संबंधित के बारे में। बायोमिंट सिरप अगर आप एल्कोहल का इस्तेमाल करते हो तो बायोमिंट जो सिरप है उसे इस्तेमाल ना करें। बायोमिंट सिरप अगर शराब के साथ इस्तेमाल करते हैं तो प्रॉब्लम आ सकती है। अगर करना होगा आपको अल्कोहल के साथ इस्तेमाल तो आप डॉक्टर से संपर्क करें। और किडनी की बीमारी भी हो तो इस दवा का इस्तेमाल न करें। लीवर की बीमारी हो तो इस दवा का भी इस्तेमाल न करें। इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर के पास जरूर संपर्क कर लें। आज की वीडियो में हम इतना ही बता सकता हूँ। आज तक आप कोई नहीं बताया हो, ये चैलेंज है।
इसके बारे में ये सब कोई नहीं बताया होगा। ओके, आज के वीडियो में इतना ही बताऊंगा। फिर प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाकर ढेर सारा लाइक सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। फिर हम अगले वीडियो में इसी तरह दावा के बारे में बताऊंगा।